سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله على كل شيء قدير. صلوات के मजमा बहुत मुख्तसर है लेकिन मुझे इसकी परवाह नहीं है, इसलिए कि उस हुसैन का जाकिर हूं कि जो तादाद का कायल नहीं है इस तादाद का। एक बलंद तरीन सलावत, ये अल्लाह का शुक्र करम और एहसान है कि ये तीसरा साल है जब मैं ये नौकरी को यहां पर अंजाम दे रहा हूं। और नहीं, मैं गलत कह गया, चौथा साल। और मुझसे बानिए मजलिस ने लाइफ एग्रीमेंट किया है इस बात का कि हर साल आपको ये मजलिस पढ़ना है। मैंने भी उसूल के मुताबिक ये कह दिया कि अगर इंशाल्लाह कलकत्ते में रहा तो मेरा वादा है कि मैं ही इस मजलिस को पढ़ता रहूंगा। और दूसरी अहम गुजारिश यह है कि माशाल्लाह क़िबला काबा भी तशरीफ फरमा है कि बड़े बड़े उलमा, ज़ाकिरीन, खुतबा, मुज्तहिदीन, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन से आपने बड़े कीमती बयानात मुस्तकिलन चांद राज से और टिल नाउ अभी तक आप सुनते चले आ रहे हैं। लेकिन सुन करके अनसुनी जो बना दे उसे सुनी कहा जाता है, और सुन करके जो अपने दिलो दिमाग के अंदर वक्त मौत तक बाकी रखे उसे ही दरअसल शियाने हैदर करार कहा जाता। अब आज हमारे वो असलम दादा तो तशरीफ नहीं लाए, उन्होंने मुझसे परसों एक जगह मुझे मजलिस पढ़ना थी, वहां पर उन्होंने मुझसे ये बात कही कि मौलाना इन्नका लाला इन्नल्लाह अला कुल्ले शायन कदीर के ऊपर कोई मजलिस पढ़िए। अब न जाने ये मेरा इम्तिहान लिया जा रहा था या मोहब्बत से फरमाइश की जा रही थी, तो मैंने भी गाजी अब्बास का नाम लेकर के उसी दिन ये फैसला कर लिया ये जो पहली मंजिल सब पढ़ूंगा तो इसी आयत के ही ऊपर। और ये आयत वो आयत है कि आप अक्सर और बेशतर बसों में सफर करते होंगे, जो मुसलमान भाइयों की बसें हैं उसमें सामने ये तोहरा लिखा रहता है इन्नल्लाह अला कुल्ले शायइन कदीर। चाहे वो मालिक न जानता हो कि इसका मतलब और मफहूम क्या है, लेकिन चूंकि उसके मुल्ला ने बता दिया कि ये लिख लो इससे खैर और बरकत होगी तो उसने लिख दिया। बहुत से घरों में भी ये तोहरे आपको मिलेंगे इल्लल्लाह अला कुल्ले शायइन कदीर। लेकिन दोस्तों, इसको समझने के लिए जरूरी है कि इन्नल्लाह हर कोई समझता है, इन्ना का मतलब होता है मैं, इन्नल्लाह यानी मैं अल्लाह। अल्लाह ये कह रहा है कि मैं अल्लाह अला कुल्ले शय हर शय के ऊपर, कायनात में जमीन से लेके आसमान तक, फर्श से लेके अर्श तक, अर्श से लेके कुर्सी तक,
کرسی سے لے کے لوح و قلم تک جتنی بھی چیزیں ہیں اس پر میں قدرت رکھتا ہوں. مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ پروردگار عالم کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ صاحب قدرت نہیں ہے, لیکن جیسی اس کے پاس اب لفظ رائے گا نہ جائے, بڑا قیمتی لفظ ہے, زیادہ میں آپ کی سماعت کو پریشان نہیں کروں گا, آدھے گھنٹے کے اندر ختم کروں گا. یہ اس کی قدرت کاملہ ہے کہ جیسی وہ قدرت رکھتا ہے ویسی ہی وہ قوت بھی رکھتا ہے. دیکھیے, ایک ہوتی ہے قدرت اور ایک ہوتی ہے قوت. جیسی اس کی قدرت ہے ویسی ہی اس کی قوت بھی ہے, لیکن اس نے اپنی قوت کا اعلان نہیں کیا, اپنی قدرت کا اعلان کیا. اور جب قوت کا منظر سامنے آیا تو اس نے نہایت عز و انکساری کے ساتھ یہ کہا کہ میں بیک وقت دو عہدے اپنے پاس رکھنا نہیں چاہتا ہوں. بے حد توجہ, ایک تو قدرت کا عہدہ اور ایک قوت کا عہدہ. تو اس نے اپنے چند ایسے بندوں کو منتخب کر لیا کہ قدرت میرے پاس ہوگی, قوت تمہارے پاس ہوگی. ایک سر ہاتھ پر ماشاء اللہ. بچوں سلامت رہو, یہ ان ماؤں کو دعا دینی چاہیے جنہوں نے ایسے بچوں کو کائنات کے اندر جنم دیا. تو اس نے یہ بہتر نہیں سمجھا کہ دونوں عہدے اپنے پاس رکھوں. ایک تو اس نے قدرت کاملہ کا عہدہ اپنے پاس رکھا, لیکن جب قوت کاملہ کا عہدہ کسی کو دینا چاہا تو اس نے پہلے امتحان لے لیا, اور جب امتحان میں کامیاب ہو گیا تو کہا اب یہ قوت کاملہ تمہارے پاس آ گئی, میں قدرت کاملہ رکھتا ہوں اور تم قوت کاملہ رکھتے. اب جب اس قوت کا امتحان لیا گیا تو مختلف انداز سے مختلف مواقع کے اوپر مختلف منزلوں میں, کبھی حجاز کی سرزمین پر, کبھی مدینہ منورہ میں, کبھی مکہ معظمہ میں, کبھی سامرہ میں, کبھی خراسان میں, کبھی مشہد میں, کبھی کربلا میں, توجہ چاہ رہا ہوں, مختلف مواقع کے اوپر مختلف جگہوں کے اوپر امتحان لیا گیا. سب سے پہلا امتحان جس کو اس نے نومینیٹ کیا تھا اپنی پوری قوت کے ساتھ, پہلے اس کا امتحان لیا, اور جب اس کو امتحان کی منزل میں لا کر کے کھڑا کیا تو اس سے یہ کہا کہ سنو, یہ تمہارا پہلا امتحان ہے, پہلے امتحان میں اگر تم کامیاب ہو گئے تو اب جو بھی تمہارے جیسا آئے گا وہ محمد ہی ہوگا, غیر محمد نہیں ہوگا. توجہ ہے نا دوستو, جب پہلا امتحان اس کا لیا جانے لگا تو کہا ٹھیک ہے تم امتحان دو. اب وہ جب امتحان کی منزل میں آیا تو اس نے یہ دیکھا کہ یہاں تو مقابلہ کفاروں سے ہے, منافقین سے ہے, مشرکین سے ہے, بیک وقت ایک قوت رکھنے والا ان تین سے مقابلہ کر کے یہ بتا رہا تھا. لفظ رائے گا نہ جانے دیجیے, بیک وقت قوت کاملہ کا رکھنے والا ان تین سے مقابلہ کر کے یہ بتا رہا تھا کہ جس دور میں بھی, جس زمانے میں بھی,
یہ تین اگر مقابلے کے اوپر آئیں گے تو جو اپنے وقت کا محمد ہوگا وہ کامیاب ہو جائے گا. صلوات پڑھے محمد. اس کی قدرت کے کرشموں کو دیکھیے, اس نے چاند بنایا کتنی میٹھی روشنی دی, اس نے سورج کو منتخب کیا تمازت آفتاب بھی دی. لیکن یہ سورج لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہ روزانہ مجلسیں دو مہینے سے ہو رہی ہیں, مستقل مجلسیں ہو رہی ہیں, یہاں کے بعد وہاں, وہاں کے بعد وہاں, وہاں کے بعد وہاں, یہ بہت پرانی مجلسیں ہو رہی ہیں, اب ان کو بند کر دیا ہے. میں کہتا ہوں کہ سورج بھی تو بہت پرانا ہے, نکلتے ہوئے سورج سے کہو کہ نہ نکل تو بہت پرانا ہو چکا ہے. تو کہا صاحب سورج ادھر والا تھوڑی ہے, سورج ادھر والا ہے. تو جو ادھر والا ہوگا اس پر آپ کا اختیار نہیں, اس پر اسی کا اختیار ہوگا جس کو قوت دی ہے. کیا کہہ رہا ہوں, اس پر اسی کا اختیار ہوگا کہ جس کو قوت دی ہے, اور جس کو قوت دی ہے وہ جب چاہے گا پلٹا لے گا. صلوات پڑھیے محمد. میں اس لیے بھی بہت آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہوں تاکہ اور بھی مومنین آ جائیں. اور بلند ترین صلوات. اس نے ستاروں کی قندیلیں لٹکائی, آسمان کا شامیانہ لگایا, قوس و قزح کو تعمیر کیا, زمین کا فرش بچھایا, کائنات کو دلہن بنا کر کے اس نے اپنی قدرت کاملہ سے سجا کے سوار کے ہمارے سامنے پیش کر دیا. کہ اب تمہاری قوت کا اندازہ لگانا ہے کہ میں نے جس کائنات کے اندر, اتنی بڑی کائنات کے اندر میں نے تم کو جب بھیجا ہے تو تمہارے بھیجنے کا بھی تو کوئی مقصد ہے. تو تم اگر میرے بن کر کے رہو گے تو تمہارے اندر وہ قوت آ جائے گی جس کے لیے میں نے تمہیں منتخب کیا, اور اگر تم کسی دوسرے کے بن کر کے رہو گے تو قوت تمہارے اندر نہیں آئے گی, چاہے تم لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو, محمد الرسول اللہ کا ورد کرتے رہو, قوت آ نہیں سکتی. تو اس نے کائنات کو دلہن بنا کر کے ہمارے اور آپ کے سامنے پیش کر دیا. ان اللہ علی کل شیء قدیر, ہر شے کے اوپر اس کو قدرت کاملہ ہے. دوسری جگہ قرآن نے کیا کہا, اس سے ملتی جلتی آیت جو ہے وہ کیا ہے, ایک آیت تو یہ یوم ندعو کل اناس بامام, ہر کسی کا شمار اس کے امام کے ساتھ ہوگا, مسجد کے امام کے ساتھ نہیں ہوگا, آپ کے چنے ہوئے امام کے ساتھ نہیں ہوگا, وہ جسے امام منتخب کرے گا اس امام کے ساتھ آپ کا شمار ہوگا. لیکن وہ ہے کل شیء قدیر. تو جب کل شیء قدیر ہے تو اب قرآن یہ کہہ رہا ہے وکل شیء احصیناہ فی امام مبین, وہاں بھی شیء کا لفظ ہے, یہاں بھی شیء کا لفظ ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میری قدرت کو پہچانو, جب میری قدرت کو پہچان لو گے تو میرے چنے ہوئے قوت کو بھی تم پہچان لو گے. وکل شیء احصیناہ ہو فی امام مبین, ہم نے ہر شے کو احصا کر دیا ہے, گھیر دیا ہے امام مبین کی طرف. تو کائنات کی ہر شے کا خلق کرنے والا وہ قدرت کاملہ, اور قوت رکھنے والا ہر شے کو گھیر دیا ہے میں نے امام مبین کی طرف. تو اب جو امام مبین ہوگا وہ جس شے کو چاہے گا, جس طرف چاہے گا, جب چاہے گا اٹھا کے ہاتھوں پہ کلمہ پڑھوا لے گا. سن ریزے کو اٹھائے گا تو وہ کلمہ پڑھے گا, درخت کو اشارہ کرے گا تو درخت اپنی جگہ سے ہٹتا ہوا نظر آئے گا. لوگ کہیں گے یہ کون سی بڑی بات ہے کہ درخت کو ہٹا دیا آپ نے,
आम को जब आपको माने कि इस दरख्त को फिर वापस कीजिए और कहिए कि तू आधे आधे हिस्सों में बट के मेरे पास आ और इमाम मुबीन दरख्त को वापस करे, दरख्त आधे आधे हिस्सों में बटे और फिर वो आए इमाम मुबीन की खिदमत में। लोग ये कहे कि न जाने ये बराबर है कि बराबर नहीं है, तो इसका जवाब तो खंदक में मिल गया था कि अगर किसी कुश्ते को अली ने काटा है तो तराजू में वजन करके देख लो, अगर बराबर बराबर है तो अली का कत्ल किया हुआ है, अगर कम और ज्यादा है तो किसी और ने कत्ल किया है। यानी पता ये चला कि कुव्वत का जो अलम बरदार हुआ करता है वो बराबर बराबर तकसीम किया करता है। सलावात अबू हुरैरा का, देखिए बराबरी को देखिए उम्मत को। हजरत अबू हुरैरा रसूल की खिदमत में आए, सलाम किया, रसूल ने जवाब सलाम दिया। कहा अबू हुरैरा कैसे आए? कहा सरकार भूख लगी है इस वजह से आए। रसूल उस वक्त खजूरें तनावुल फरमा रहे थे। रसूल ने एक मुट्ठी खजूर ली अबू हुरैरा के हवाले कर दिए। अबू हुरैरा ने उस एक मुट्ठी खजूर को लिया, दूसरे मकाम पर पहुंचे, उसको रखा, शुमार करना शुरू किया, गिनना शुरू किया तो पूरे 14 दाने। अबू हुरैरा वहां से फिर मौलाए कायनात अमीर मोमिनीन अली अली को सलाम किया, अली ने जवाब सलाम दिया। कहा अबू हुरैरा कैसे आए हो? कहा सरकार आया हूं इस वजह से कि भूख लगी है। इनको तो भूख इतनी लगती थी कि न जाने कितनों का ईमान खा लिया, मगर भूख खत्म न हुई। अली ने क्या किया? अली भी उस वक्त खजूरें तनावुल फरमा रहे थे। जो नबी का किरदार वही अली का किरदार। अली ने भी एक मुट्ठी खजूरें अबू हुरैरा के हवाले कर दी। मेरी न मानिएगा, अबू हुरैरा की तो मानिएगा। अबू हुरैरा अली की अता करता एक मुट्ठी खजूरों को लेके एक मकान पर पहुंचे, जाकर के रखा, उसे शुमार करना शुरू किया, गिना तो वो भी 14 दाने थे। जितना दिया रसूल ने उतना ही दिया अली ने, बता दिया कि जितना दस्ते रिसालत का वजन होता है उतना ही दस्ते इमामत का भी वजन अदा करता है। सलावात करते हैं। तो ये उसकी कुव्वत के मज़ाहिर है, ये उसकी कुव्वत के शाहकार है। उसने दो ओहदे अपने पास नहीं रखे, कुदरत अपने पास रखी, कुव्वत इनको अता कर दी। और जब कुव्वत इनको अता कर दी तो उसके साथ कुरान ने ये भी जिम्मेदारी ले ली, वमा तशाउना इल्ला अन यशा अल्लाह, जो तुम चाहोगे वही मैं भी चाहूंगा और जो मैं चाहूंगा वही तुम भी चाहोगे। यानी जो मिजाज वहदत है वही मिजाज आले मोहम्मद भी है। सलावात पढ़े मोहम्मद। एक और बयान करी, इस बात से लगाया जा सकता है। लोग कहते हैं कि अली ने अपने बाजुओं की कुव्वत से दो उंगलियों पे खैबर को उठा लिया। मैं कहता हूं ये अली की जाती ताकत नहीं थी, चाहे बाद में कुफर का फतवा दीजिएगा भाई गुलफकार साहब मौलाना, बेहद तवज्जो दीजिए, ये अली की जाती ताकत नहीं थी कि अली दो उंगलियों पे खैबर को उठाते। ये कुव्वते रब्बानिया थी, कुव्वते यजदानिया थी,
कि जो अली की इन नन्ही कलाइयों में पैवस्त हो गई कि दो उंगलियों में खैबर का दर ऐसे उठा लिया जैसे दरख्त का कोई पत्ता। तो जब उसने अपनी कुव्वत इनको अता कर दी तो अब ये अपनी कुव्वत के सहारे उसकी अता करदा जो कुव्वत है उसको लेकर के जब आगे बढ़ेंगे तो पहाड़ क्या इनके सामने हकीकत रखता, वो वाकया आपके जहन में होगा कि एक दिन मौलाए कायनात दोश मोहम्मद के सवार, आगोश मोहम्मद के परवरदा, लुआ बेटा मेरे सालत के चूसने वाले, हलता के सूर्य के मालिक, इन्नमा के ताज के मालिक, उल्कबा के गोशवारों के मालिक, खैरुल बशर के तुर्रे के मालिक, दुर्रियती में अबू तालिब, अली एक रास्ते से गुजर रहे हैं कि एक साइल ये कहता है कि कौन है जो आज मुझे इतना दे दो कि किसी दूसरे दरवाजे पे जाने की जरूरत न पड़े। अली के कानों में आवाज आई, अली कहते हैं साहिब तुमने क्या कहा? मैं कहूंगा या मौला क्या आपने सुना नहीं कि इसने क्या कहा? कहीं ऐसा ना हो कि आपके चाहने वाले भी आप पर हिजियान का इल्जाम लगा दें कि जैसा हम सुनते हैं वैसे ही अली सुनते हैं। अली कहते हैं बता साहिब तूने क्या कहा? कहा मैंने ये कहा कि कौन है जो आज मुझे इतना दे दे कि किसी दूसरे दरवाजे पे जाने की जरूरत ना पड़े। मुझसे कई दिन पेशतर जब फिरदौस महल में मजलिस हो रही थी, आगा इलियास साहब पढ़ रहे थे, तो भाई विकार साहब ने एक शेर मेरे सामने पढ़ा था, शाह मर्दा शेर यजदा कुव्वत परवरदिगार। तो दूसरा मिसरा फौरन मैंने कह दिया था कि ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। और एक मिसरा और सुन लीजिए, एक तरफ सारी खुदाई, एक तरफ हैदर का वार, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। नारा हैदर ए कौन है जो आज मुझे इतना दे दे कि किसी दूसरे दरवाजे पे जाने की जरूरत न पड़े। अली ने कहा जब तूने साइन सवाल कर ही लिया है तो ऐसे के तरफ पे आया है कि जिसको उसने अपनी कुव्वत का मजहर बनाया। जब ही तो हम पढ़ते हैं ना दे अलीयन मजहर लजाए, अपना कुव्वत का मजहर बनाया। अच्छा तो फिर ऐसा कर कि जब तू इतना मांग रहा है कि दूसरे दरवाजे पे जाने की जरूरत ना पड़े तो तरीका मैं बता देता हूं। तू मुझको लेकर के चल बादशाह है बड़बड़ के पास और जा करके ये कहना कि मैं गुलाम बेचने के लिए लाया। देखिए जिसके कब्जे कुव्वत में पूरी कायनात है वो बजाय गुलाम की हैसियत से जा रहा है। और सुन जब तुझसे बादशाह बरबर ये सवाल करे कि गुलाम की सिफत क्या है और कीमत क्या है तो उससे कह देना कि सिफत ये है कि तेरे तीन अहम काम जो बाकी रह गए ये गुलाम पूरे कर देगा। और जब पूछे कि कीमत क्या है तो कहना तराजू के एक पल्ले पे गुलाम को बिठाओ, दूसरे पल्ले पे खजाने बरबर की दौलत को रखो, जब दौलत हम वजन हो जाएगी गुलाम दे दूंगा दौलत दे दूंगा। अली बजाहिर गुलाम की हैसियत से गए, बादशाह बरबर से साहिल ने कहा गुलाम बेचने को लाया, कहा बता इसकी कीमत क्या है और इसकी सिफत क्या है? कहा तेरे तीन अहम काम जो बाकी रह गए ये गुलाम पूरे कर देगा। कहा इसकी ये बता कीमत क्या है? का तराजू के बल्ले पे गुलाम को बिठा, दूसरे बल्ले पे खजाना है बरबर की दौलत को रख, जब दौलत हम वजन हो जाएगी गुलाम दे दूंगा दौलत दे दूंगा। खजाने बरबर का मुंह खुला, खजाना खाली हो गया मगर अली के बराबर ना हुआ।
कल अगर बाजार मिस्र में अजीम मिस्र यूसुफ को खरीद लेता तो आज फख्र यूसुफ अली भी बिक गया होता। कल जब यूसुफ ना बिके कि जिस अली के सत्ते में यूसुफ को हुस्न मिला तो वो अली क्या बिकता, खजाना खाली हो गया। ये सोचा साहिल ने कि जो मिसाल दी जाती है कि समथिंग इज बेटर देन नथिंग, कुछ अच्छा है कुछ नहीं से, अब जो मिल रहा है वो ले लो, ले लिया उसने। और अब ले करके जब चला गया तो बादशाह बर्बर ने अली को तलब किया, कहा मैंने सुना है कि मेरे तीन अहम काम जो बाकी रह गए हैं तुम पूरे कर दोगे, का बेशक कर दूंगा, तेरे जो तीन अहम काम है तू बताएगा या मैं बताऊंगा। मेरे एक भाई को नींद आ रही है, देखिए आज से तकरीबन 30-35 साल की बात है, गुजरात जामनगर में एक बहुत बड़ा गांव है, खोजा इसनाशरी लोग काफी लोग रहते हैं, वहां मैं मंजिस पढ़ा था। एक साहब थे, उनका नाम अभी वो मरूम हो गए साल भर पहले, हसन लाल जी। तो हसन लाल जी सो रहे थे आमतौर पर, मैंने कहा कि देखिए एक साहब सो रहे हैं, तो उन्होंने फौरन आंख खोली, कह लगा मौलाना जागे वो जिसे मिंबर की बात पे शक हो, यानी सोने वाला भी जानता है कि मिंबर से जो बात मिलेगी उसमें मिलावट नहीं होगी, स्टेज से मिली हुई बातों में मिलावट होगी, मिंबर से मिली हुई बातों में। ये गदीर के मिंबर का सदका है कि मिंबरी भी लगीरी है, मिंबर भी लगीरी है। सलावात करते हैं, तेरे तीन अहम काम जो है वो तू बताएगा या मैं बताऊं, का तुम्हें कैसे मालूम, का तुझे नहीं मालूम है कि मैं मसला लगाया हूं, का अच्छा तो मैं बताता हूं, का बता तेरा पहला काम क्या है, का पहला काम मेरा ये है कि फला मकाम के ऊपर एक अश्तहा है, उसकी सिफत यह है कि 40 गज के फासले से अगर कोई शख्स गुजरता है तो वो अपनी सांस के सहारे गुजरते हुए शख्स को निकल जाया करता है। तुम्हारा काम यह है कि ये तलवार लो, जाके अश्तहे के सर को काट के लाओ। अली मुस्कुरा के कहते हैं ये कौन सी अहम बात है, जिसने बचपन में अश्तर के दो टुकड़े कर दिए उसकी जवानी के आलम का क्या कहना। बादशाह बर्बर का लश्कर साथ साथ चला, अली खिरामा खिरामा कदम बढ़ाते हुए ऐसे जा रहे हैं कि जैसे शबे मेराज पैगंबर इस्लाम जा रहे थे। और अब जब 40 गज का फासला रह गया तो बादशाह बर्बर का लश्कर रुका, का इसके आगे नहीं बढ़ेंगे वरना अजदहा निकल जाएगा। शबे मेराज जब जिब्राइल मेरे रसूल के साथ जा रहे थे तो एक मकाम पे रुक के ये कहा था कि इसके आगे नहीं बढ़ेंगे वरना बालों पर चल जाएंगे। वो मंजिल मोहम्मद मुस्तफा थी, ये मंजिल अली मुर्तजा है कि जहां बादशाह बर्बर के लश्कर ने कहा इसके आगे नहीं बढ़ेंगे वरना अजदहा निकल जाएगा। अली आगे बढ़े, अजदहा अपने हुजरे से निकला, अली के करीब आया, अली ने कमर से तलवार निकाली, अजदहे के सर को काटा, एक हाथ में अजदहे के सर को लिया। कबल इसके के अली पहुंचे, लश्कर दौड़ता भागता हुआ पहुंचा, दौड़ने भागने की तो पुरानी आदत है, का कैसा है तेरा गुलाम कि अजदहे के सर को काट के ला रहा। अली आए, अजदहे के सर को लिया, का बता तेरा दूसरा काम क्या है, का दूसरा काम मेरा यह है कि फला मकाम के ऊपर एक पहाड़ है, कुव्वत यज़दानी को देखिएगा, कुदरत नहीं कुव्वत, फला मकाम के ऊपर एक पहाड़ है, उसको उठा के दूसरी जगह रखना, जो खैबर का डर उठा ले उसे पहाड़ उठाने की जरूरत नहीं है। अली कहते हैं ये कौन सी बड़ी बात है,
बादशाह बर्बर का लश्कर चला। अली एक मर्तबा पहाड़ के करीब पहुंचे, मसल्ला बिछाया, दो रकत नमाज पढ़ी, पहाड़ को इशारा किया। कुदरत उसने अपने पास रखी, कुव्वत चुने हुए बंदों को दे दी। इशारा किया, पहाड़ अपनी जगह से हटता हुआ नजर आया। मुबाहले में नजारे नजरान में क्या कहा था, ये वो सूरतें नजर आ रही है कि अगर पहाड़ को इशारा कर दे तो पहाड़ अपनी जगह से हट जाए। अभी तक किसी ने हटाया नहीं था। अली ने हटा करके ये बता दिया कि नसारा जिसका ऐलान करते हैं हमी तो वो है जो पहाड़ को हटा दिया करते। अली वापस आए, बता तेरा तीसरा काम क्या है। का तीसरा काम मेरा यह है कि मदीने में अली नाम का एक बहादुर इंसान रहता, उसके सर को काट के लाना है। अली मुस्कुरा के कहते हैं ये कौन सी बड़ी बात है। जल्लाद को बोला, बादशाह बर्बर घबराया कि यहां जल्लाद की क्या जरूरत है। जहन में रखिएगा अली बजाहिर गुलाम है। का जल्लाद को बोला, जल्लाद आया करीब, का कमर से तलवार निकाली, कमर से तलवार निकाली। अबू तालिब के बेटे अली ने सर को झुकाया, काट मेरा सर मैं हूं अली, काट मेरा सर मैं हूं अली। बादशाह बर्बर कदमों पे गिरा, अगर तुम ही अली हो तो वो मोहम्मद कैसा होगा जिसकी गोद में तुमने परवरिश पाई। सलावत पढ़े मोहम्मद। एक और बलंद करीम साहब, आप बड़ी देर से आए और मैं भी बड़ी राहत के साथ पढ़ रहा हूं। मेरा उन्वान है कुदरत और कुव्वत, दो ओहदे उस ज़ाते रब्बुल आलमीन ने अपने पास नहीं रखे। कुदरत अपने पास रखी, कुव्वत आले मोहम्मद को दी, और ऐसी कुव्वत दी कि ईसा अगर मुर्दे को जिंदा करे तो ये कुव्वत ईसवी का कमाल नहीं है। तवज्जो जा रहा हूं, ईसा अगर मुर्दे को ठोकर मार के जिंदा करे तो ये ईसा का कमाल नहीं है। कमाल तो उस कुव्वत जज़दानी का है कि जो मुर्दे को जिंदा करके मुर्दा बना दे। क्या कह रहा हूं, जो मुर्दे को जिंदा करके मुर्दा बना दे, ये है कुव्वत जज़दानी का कमाल। और जब इनको कुव्वत कामिला अता कर दी गई तो इनका इम्तिहान होने लगा, और जब ये हर इम्तिहान में कामयाब हो कामरानी की मंजिलें तय करते करते जब मदीने से हिजरत करने लगे तो कहा फिर तुम्हें इम्तिहान देना है। तो कहा सुन परवरदिगार, तेरी कुदरत एक तरफ और हुसैन की कुव्वत सब्र एक तरफ। मैंने बड़ा कीमती जुमला कहा, तेरी कुदरत कामिला एक तरफ और हुसैन के सब्र की कुव्वत एक तरफ। हुसैन सब्र के साथ करबला की तरफ चलने लगे। 28 रजब सन 60 हिजरी को नहायत सब्र इस्तकलाल के साथ हुसैन ने अपने नाना के मदीने को खुदा हाफिज कहा। हज को उमरे से बदला, दूसरी मुहर्रम को वारिद करबला हुए, सातवीं मुहर्रम से पानी बंद हो गया। शबे आशूर आई, हुसैन ने अपनी कुव्वत का फिर मुजाहिरा किया। हुसैन ने शमा खुल कर दी, कहा जिसे जाना है वो चला जाए। अजीब गरीब मंजिल है दोस्तों, जब शमा दोबारा रोशन की गई तो जानिसार आने हुसैन मौजूद थे, इसलिए कि इनके दिलों के अंदर वही कुव्वत सरायत कर गई थी जो ज़ाते हुसैन इब्ने अली के कलेजे में थी। उसके बाद सुबह आशूर नमुदार हुई, हुसैन ने रोजाना के मौज़िम से अज़ान सुबह नहीं दिलवाई। करियल जवान ने अकबर को बुलाया, बेटा अकबर आज अजान सुबह तुम दोगे।
अली अकबर गुलदस्त अजा हो गए। हाँ दोस्तों, अजा के दिन तमाम हो रहे हैं और 8 दिन रह गए हैं। जिस कदर रो सकते हो रो लो, खुदा हमें और आपको जिंदगी दे ताकि फिर आइंदा साल हम हुसैन को और करबला के शहीदों को अपना मेहमान बनाए। याद रखिएगा, ये जुमला मोतरजा नहीं कह रहा हूं बल्कि अपनी अकीदत की रोशनी में कह रहा हूं। बिरयानी खा लेने का नाम हुसैनियत नहीं है, तबर्रुक लेने के थैलियां जमा करने का नाम हुसैनियत नहीं है। हुसैनियत नाम है कुव्वत सब्र और इस्तेहकाम का। अगर उस कुव्वत सब्र और इस्तेहकाम के साथ सारी अंजुमने अगर आ जाए तो यही हुसैनियत का दर्ज है। अभी इस मजलिस के बाद हमारे मोहतरम बुजुर्ग करमा यानी मोहब्बत करने वाले करम फरमा भाई विकार साहब अभी आपके सामने अंजुमनों का नाम पेश करेंगे कि जो अंजुमनों को मधु किया गया है आज की शब नाम हुसैन के लिए सीना जनी करने के लिए। और ये मजलिस जो है जनाब मिर्जा जावेद हुसैन साहब की तरफ से साल आए गुज़श्ता की तरह इन साल भी मजलिस आगाए सरकार सैयद शहदा का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम के मुताबिक मटियापुर की तमाम अंजुमनों को मधु किया गया है। अब ये अपना अपना मुकद्दर और अपना अपना नसीब है कि कौन कौन गुल बन करके आ जाता है। और हर अंजुमन से मुअद्दबाना गुजारिश की जाती है कि एक नौहा पढ़ने की जहमत फरमाए, मेहरबानी होगी। और बानी मजलिस की तरफ से आप तमाम आजादाराने इमाम हुसैन का शुक्रिया अदा किया जाता है। हाँ दोस्तों, आज रबीउल अव्वल की पहली तारीख गुजर चुकी है। करबला के शहीद हमसे रुख्सत हो रहे हैं। 40वां गुजर चुका, आपने करबला के 72 प्यासों का 40वां बनाया। जगह जगह आपने हुसैन के नाम की सबूतें रखी, जगह जगह आपने दूध का शरबत पिलाया, जगह जगह आपने लोगों के लिए खाने का इंतजाम किया। लेकिन हाँ, आजादारा ने इमाम मजमून में करबला, ये करबला के 65 असीर कब तक प्यासे रहे, कब तक भूखे रहे, कोई मकातिल नहीं दिखता है। आजादारा ने इमाम मजमून में करबला, ये पहला चेहरू था जब शाहजादी जैनब ने ये चेहरू अपने भाई का मनाया है, अपने माँ जाए का मनाया है। ये शाहजादी जैनब इस मजमे को भूल न जाना, ये मजमा अपने अपने तौर पे आपको फुर्सा दे रहा है। हमारे आंसुओं को अपने रूमाल में जगह दीजिएगा। ए शाहजादी, इन मजलिसों में आने वालों की हिफाजत फरमाइएगा। ए शाहजादी, आइए फर्श अल्लाह के ऊपर बैठ जाइए। मेरी माए और बहनें भी फर्श अल्लाह पे हैं, आइए उनके बीच बैठ जाइए। शाहजादी, हमारे पुरसे को कबूल कीजिए। हाँ दोस्तों, जब चेहरू आया तो अब बशीर बिन जज़लम से ये कहा गया कि तुम इस काफिले को लेकर चलो। हमारा चौथा इमाम जिसके हाथों में हथकड़ियां हैं, पांव में भेड़िया हैं, गले में तौके खारदार है, कमर में लंगर है, जब हमारा चौथे इमाम को यजीद ने तलब किया है तो एक मरतबा लोहार बुलाया गया, हथकड़ियां कटवाई गई, भेड़िया उतरवाई गई, गले का तौक कटवाया गया। कहा, मैंने तुम्हें आजाद किया, तुम्हारी तबीयत चाहे शाम में रहो, तुम्हारी तबीयत चाहे मदीने चले जाओ। कहा, जब से तुमने मेरे बाबा को 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद किया है, मैंने अपनी भूमि की इजाजत के बगैर कोई काम नहीं किया है। रुक जा, मैं भूमि से इजाजत ले लूं। कह सैयद सज्जाद, काश का भूमि अम्मा मुबारक हो, हमें आज यजीद ने आजाद कर दिया है। और कह रहा है, तुम्हारी तबीयत चाहे शाम में रहो, तुम्हारी तबीयत चाहे मदीने चले जाओ। ज़ैनब फरमाती है, जाओ बेटा सैयद सज्जाद, यजीद से जाके ये कह दो कि एक मकान खाली करवा दे,
ताकि हम अपने भाई की सबरे अजा बिछा ले। अब तक हम जी भर के रो नहीं सके हैं। लो मकान खाली हुआ, 7 दिन तक जैनब ने सबरे अजा बिछाई। कभी उम्मे लैला को अकबर का पुरसा दिया, कभी उम्मे रबाक को असगर का पुरसा दिया, कभी उम्मे फरला को कासिम के लाश के टुकड़ों का पुरसा दिया, लेकिन कोई न था जो जैनब को और मोहम्मद का पुरसा देता। और उसके बाद ये कहा कि सवारियों का इंतजाम करवाओ। सवारियों का इंतजाम हुआ, जैनब का खाने शाम से निकली और निकल के ए औलाद वालों एक जुमला जैनब ने कहा। एक छोटी सी कब्र के करीब आई और आके ये कहती है, सकीना हम वतन मदीने जा रहे हैं। तुम अक्सर कहती थी ना कि क्या हमें वतन जाना नसीब नहीं होगा। सकीना हम मदीने जा रहे हैं, क्या हमारे साथ नहीं चलोगी। जब कोई आवाज न आए तो जैनब ने शाम के बच्चों को जमा किया। शाम के बच्चों सुनो, हम तो जा रहे हैं मगर मेरी सकीना को अंधेरे से बहुत डर लगता है। अगर शाम को खेलते खेलते इधर आना तो सकीना की कब्र के ऊपर शमा रोशन कर देना। और अब उसके बाद जब जैनब आगे बढ़ी तो अब जब सवारियों के लिए पूछा जैनब ने कि वो सवारियां कहाँ है जिन पर जैनब मदीने जाएगी, तो सैयद सज्जाद ने कहा, बुढ़ी अम्मा यही तो वो सवारी है जिन पे हरी और तेबा के पर्दे लटके हुए हैं। क्या इन पर्दों को हटा लिया जाए और इन पे काले पर्दे डाल दिए जाए ताकि जैनब जब मदीने पहुंचे तो मदीने वाले देख के समझ जाए कि जैनब घर को लुटा के आ रही है, जैनब बाजारों में फिर के आ रही है, जैनब अपने भैया को खो के आ रही है। काले पर्दे लटकाए गए। जब ये काफिला चलने लगा तो बशीर बिन जज़लम ये कहता है, ऐ बीमार करबला, अरे दो रास्ते मदीने जाते हैं, एक तो करबला होके जाता है, एक सीधा मदीने जाता है। जब करबला का नाम सुना तो जैनब ने कहा, बशीर तेरा एहसान होगा, मुझे करबला की तरफ से लेकर के चल ताकि जैनब देख तो मेरे भैया को कब्र मिला है कि नहीं मिला, मेरे भैया को कब्र मिली कि न मिली। वो करबला करीब आ गई, हुसैन और हुसैन की कब्र के ऊपर जैनब गई। भैया जैनब घर को लुटा के आ रही है, भैया जैनब बाजारों में फिर के आ रही है, भैया जैनब को तुमने जो अमानत दी थी सकीना उसे कैद खाने में दफन करके आ रही है। और उसके बाद जब ये काफिला मदीने करीब पहुंचा तो बशीर ने निदा दी, बस मजलिस तमाम हो रही है, बशीर ने निदा दी, मदीने वालों तुम लोग अपने अपने घरों में चले जाओ। वो आ रही है कि जिनकी मां का जनाजा रात के अंधेरे में उठा है। अभी ये जुमला सुना था कि एक मरतबा एक छोटा सा बच्चा करीब आया, बशीर की अबा की दामन को पकड़ा और पकड़ के ये कहता है, ऐ सुनानी सुनाने वाले, अरे इतना बता दे क्या मेरा बाबा भी आया है, मेरा बाबा भी आया है। बशीर ने बच्चे को गोद में उठाया, कलेजे से लगाया और कलेजे से लगा के बशीर पूछता है, ए साहब जादे, अरे इतना बता दो कि तुम्हारे बाबा का नाम क्या। बच्चे ने हुमक के कहा, अब्बास अब्बास। बशीर ने कहा, अरे वो तो शाने कटा दे फुरात के किनारे से। بارے لا واسطہ تجھے محمد والے محمد کا، واسطہ تجھے منجتن پاک کا، واسطہ تجھے بارا اماموں کا، واسطہ تجھے چار دما سمین کا، واسطہ تجھے شہداء کربلا اور اسیران کربلا کا، ان کے صدقے اور وسیلے سے جو مومنین اس مجلس میں حاضر ہیں اور جو نہ آ سکے غائب ہیں، ان کے تمام جائز دینی اور دنیاوی مطالبات کو تو پورا کر دے۔ بارے لا جو بیمار ہو
उन्हें बीमार करबला के सत्ते में शफाए कामिल से अत्याजा फरमा। बार इलाज जो परेशान हो उनको परेशानियों से निजात दे। बार इलाज जो मखलूस हो उनका जल्द अज जल्द कर्ज अदा होना है। बार इलाज इन मोमिन मोमिनात के दिल की तमन्ना हज बैतुल्लाह और ज़ियारत करबला मोहल्ला की उनकी तमन्ना को पूरा कर। बार इलाज जिन मरहूमीन के इजाल सवाब के लिए यह मजलिस अज़ाए सरकार सैयद शुहदा का इनेकाद किया गया उनके तमाम गुनाह आने सगीरा और कबीला को माफ करके जवार मासूमीन में जगह अता फरमा। उन सब के बाद मुझ गुनाहगार की हाजतों को भरला। आप हजरात मजीद एक मरतबा सूरह अलहम और तीन मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा करके मरहूम मिर्जा ताहिर हुसैन इब्न मिर्जा जाकिर हुसैन और मिर्जा इश्तियाक हुसैन इब्न मिर्जा ताहिर हुसैन मरहूमा जीनत बेगम बिनत शेख मोहम्मद इस्माइल और मुमताज बेगम मरहूमा बिनत मिर्जा ताहिर हुसैन इनकी रूह को इसका सवाब पहुंचा। اللهم صل على محمد وآل محمد।